चलिए आज बनाते हैं दिल्ली स्ट्रीट स्टाइल पास्ता की रेसिपी, जो कि बहुत कम चीज़ों में और बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर मैंने बटर ले लिया है, बॉयल पास्ता इसमें डाल दिया है। अब इसको चम्मच से हमें से लगातार इस तरीके से चलाते रहना है। अब मैं इसमें कैप्सिकम ऐड कर दूँगी और इसमें थोड़ा-सा सॉल्ट ऐड करूँगी और फिर इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लूँगी। फिर इसमें शेज़वान सॉस डाल रही हूँ। ये चीज़ है, ये मेयोनीज़ है और इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करना है। ये रेड चिली सॉस है और लास्ट का जो ख़ास इंग्रेडिएंट है वो है मैगी का मैजिक मसाला। तो आपको लगातार इसको इस तरीके से बस मिक्स करते रहना है। इसको बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है, बस आपको लगातार इसको चम्मच से चलाते रहना है। और देखिए ये बनकर रेडी है। बहुत ज़्यादा यम्मी और टेस्टी बना है।